खांसी और बुखार ही नहीं, अब कोरोना वायरस ने दिखाए अपने नए लक्षण। कोरोना वायरस का कहर पूरी दुनिया पर जारी है, जिसमें भारत भी है। तेजी से फैल रही इस महामारी के रोकथाम के लिए अभी तक कोई दवा इजाद नहीं हो पाई है। इस संक्रमण से बचने के लिए लोग कई तरह की सावधानियां बरत रहे हैं। इसके लक्षण आम सर्दी जुकाम की तरह है। बुखार आना, गले में खराश होना, सूखी खांसी, मांसपेशियों में दर्द और सांस लेने में तकलीफ इसके लक्षण हैं। लेकिन अब इसके कुछ नए लक्षण भी सामने आए हैं। जर्मनी के एक्सपर्ट्स ने जो नए लक्षण बताए हैं, उसके मुताबिक कोरोना से संक्रमित लोगों में सूंघने और स्वाद लेने की क्षमता खराब हो जाती है। ये लक्षण 67% मरीजों में दिखा है। एक अन्य नए लक्षण में डायरिया भी हो सकता है। ये लक्षण कोरोना के 30% मरीजों में दिखाई दिया है। इस तरह वायरस से संक्रमित ज्यादातर मरीजों में पहले बुखार होता है। इसके अलावा थकान, मांसपेशियों में दर्द और सूखी खांसी भी हो सकती है। वहीं कुछ लोगों को 1 या 2 दिनों के लिए उल्टी या डायरिया का अनुभव भी हो सकता है। आज के लिए बस इतना ही। आशा करती हूँ कि यह इन्फॉर्मेशन आपके लिए लाभकारी हो और इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें, ताकि सभी लोग इन नए लक्षणों के बारे में जागरूक हो पाए। धन्यवाद।